अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चेक कर सकते हो अज दिन ना दो तीन दिन तो ये बारिश होने ठीक है। तो हूँ जनाब आला दरिया तक ही सकते हो कितना ज़्यादा आया हुआ। बाकी जगह का नज़ारा करो। इस वक्त भी दोस्तों तक की सकते हो चार चढ़े हुए ठीक है। तो हले भी बारिश ना कोई पता नहीं कुछ टाइम हो ही सकनी है बारिश, लेकिन यह है कि इस बारिश का फ़ायदा बड़ा होया, दरिया आया और ठीक ठाक दरिया आया। बाकी दोस्तों असने चैनल सब्सक्राइब और बैल आइकन की प्रेस जरूर करा करो ताकि असनी जो भी नई वीडियो अपलोड हुआ तो को उसने नोटिफिकेशन पहुँची है।